हाँ दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सब लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो ये हमारे पास आया है मिनी स्पीकर, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का स्पीकर है और कंपनी मेड स्पीकर है। तो आप सब लोग देख सकते हैं, ये हमारा कंपनी मेड मिनी स्पीकर है और इसकी क्वालिटी भी बढ़िया है और आवाज़ भी बहुत तेज़ है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि हमारी चार्जिंग जैक टूट चुकी है। तो आज हम आप सभी लोगों को इस मिनी स्पीकर में दिखाएंगे कि चार्जिंग जैक कैसे रिप्लेस करें। तो आप सभी लोग हमारे यूट्यूब चैनल में बने रहें। तो देख सकते हैं, ये स्पीकर खुलेगा ऊपर की तरफ से, जो कि चलिए दोस्तों हम खोल लेते हैं। इसमें पेच हम ऑलरेडी खोल चुके हैं, तो ये साउंड हमें खोल लेना है। इस तरीके से खोलेगा और इस तरीके से खोल लेना है। तो ये हमारा साइड निकल गया ऊपर का और इसमें ये दो हमारे स्पीकर हैं, ये बैटरी है। तो चलिए इसका प्लेट निकाल लेते हैं। तो ये हमारा इस ब्लूटूथ स्पीकर का प्लेट है। और तो चलिए अब हम आप सभी लोगों को दिखाते हैं। तो ये हमारा बैटरी का जैक है जो निकाल लेते हैं, और ये स्पीकर का है और ये दूसरा भी हमारा स्पीकर का ही है। तो ये हम साइड में रख दे रहे हैं। तो ये हमारा मदरबोर्ड है मिनी स्पीकर का। तो इसमें आप सभी लोग देख सकते हैं कि हमारी चार्जिंग पिन टूट गई है, जो कि ट्रैक भी कम है। तो हम आप सभी लोगों को चलिए चार्जिंग जैक लगा कर दिखाते हैं किस तरीके से लगाया जाए। तो सबसे पहले इसको हम सोल्ड कर लेते हैं पेस्ट लगा के। तो चलिए अब हम इसमें पेस्ट लगा लेते हैं और ये हमारे सारे ट्रैक हैं। तो चलिए अब हम इसमें पेस्ट लगा के इसको सोल्ड कर लेते हैं, जिससे कि हमारा ट्रैक क्लियर हो जाए। तो चार्जिंग पिन इसमें लगेगी। तो देख सकते हैं हमने इसको सोल्ड कर दिया है, हमारे सारे ट्रैक जाहिर देने लगे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इसमें चार्जिंग पिन लगाते हैं। तो ये हमारी चार्जिंग पिन है। तो चलिए अब हम इसमें चार्जिंग जैक लगाते हैं। तो इस पिन को हमें सोल्ड कर लेना है, जो कि इसमें भी पेस्ट लगाना है और पेस्ट लगा के सोल्ड करना है। तो आप इसे चिमटी से इस तरीके से पकड़ लीजिए और यहाँ भी सोल्ड कर लीजिए और सारे ट्रैक सोल्ड कर लीजिए। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से सोल्ड कर लेना है। सोल्ड करने के बाद हमें ये चार्जिंग जैक इस बोर्ड पे रखना है। तो देख सकते हैं आप सभी लोग, इस तरीके से हमें बोर्ड पे रख लेना है। तो ये जैक हमें बराबर इस तरीके से सेट कर देना है और उसके बाद पेस्ट लगा लेते हैं हम। पेस्ट लगा यहाँ और यहाँ पेस्ट लगा लेते हैं। उसके बाद चलिए अब हम ये जैक सोल्ड करते हैं। तो इस तरीके से आपको सोल्ड कर देना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें पिन रख कर
ये दोनों ट्रैक सोल्ड कर देना है इस तरीके से। ये दोनों ट्रैक सोल्ड कर देना, ये पिन आपकी रुक जाएगी। उसके बाद मजबूताई के लिए इसमें हम पेस्ट लगा के, यहाँ पेस्ट लगा तो इस तरीके से तो इस तरीके से आपको यहाँ भी रांगा रख देना है। और बहुत ही ध्यान दीजिए, किसी ट्रैक में सेट नहीं होना चाहिए, नहीं ये आपकी मदरबोर्ड ख़राब हो सकता है। तो देख सकते हैं पिन हमने लगा दिया, इसका ट्रैक पतले कहिया सोल्ड कर दे रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने इसमें चार्जिंग जैक लगा दिया है। तो चलिए अब हम इसमें चार्जर लगा कर चेक कर ले रहे हैं हमारा चार्जिंग पिन सही लगा कि नहीं लगा। तो चलिए देखिए दोस्तों, ये हमारी लाल बत्ती हल्की सी वर्क कर रही, तो इसमें अब हम बैटरी लगाते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हमने चार्जिंग पिन भी लगा दिया, तब भी ये हमारा चार्जिंग नहीं हो रहा। तो इसमें हमें माइनस वाला लगाना है जम्पर। तो चलिए हम आप लोगों को जम्पर लगा के तो ये हमारा माइनस वाला जम्पर है, जो कि ट्रैक नहीं था, इसीलिए ये जम्पर हम लगा दे रहे हैं, क्योंकि माइनस पूरा बोर्ड हिम में आता रहता सप्लाई। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा ब्लूटूथ चार्जिंग होने लगा है, रेड बत्ती जलने लगी है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि ये हमारा चार्जिंग बराबर होने लगा है। तो चलिए अब हम आप सभी लोगों को ऑन कर दिखाते हैं। तो इसमें बैटरी ज़्यादा डाउन है, तो देख सकते हैं ये हमारा ऑन हो चुका है। तो चलिए अब हम बांध ले रहे हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस मिनी स्पीकर को हम बांध ले रहे हैं। तो इस तरीके से इसे बैठा देना है, और उसके बाद हमें पेच लगाना है इसमें। तो यहाँ में सारे पेच कस देने हैं।
तो इस तरीके से इसमें हम सारे पे कस दे रहे हैं। इस तरीके से हमें पेच कस देना है। उसके बाद ये हमें बैठा देना है। तो चलिए अब हम आप लोगों को चार्जिंग लगा के दिखा दे रहे हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा चार्जिंग भी हो रहा। अब हम आपको ऑन करते हैं। तो इसका बैटरी डाउन है। तो हमने आज आप सभी लोगों को मिनी स्पीकर में चार्जिंग जैक लगा के दिखाया है। आप सभी लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।